कम से कम इलेक्ट्रा है, इसमें नया मोबाइल पड़ रहा है यार, सर्विसिंग हो रही है गाड़ी। और आप लोग अगर कहीं गाड़ी सर्विस कराते हैं अपनी बुलेट, तो उसमें ये लिक्विड गन का आता है ऑयल, वही मोबिल यूज़ करें, जो कि 15W50 होगा, और कोई मोबिल यूज़ ना करें।